में एक सैलून कर्मी का थूक से मसाज करने का वायरल वीडियो सुर्खियों में बना हुआ था, जिस पर पुलिस ने कार्रवाई करते हुए आरोपी शख्स को गिरफ्तार कर लिया है। साथ ही नगर पंचायत की तरफ से दुकान पर बुलडोजर चलने की कार्रवाई भी हो गई है। कन्नौज जिले में ताल ग्राम के छिबरा मऊ बस स्टॉप जेल किला निवासी यूनिस उर्फ यूसुफ की गुमटी में सैलून है। बुधवार को सोशल मीडिया पर उसके सैलून का एक वीडियो वायरल हुआ था, जिसमें ग्राहक की आंखें बंद होने पर यूसुफ थूक लगाकर चेहरे की मसाज कर रहा है। यह वायरल वीडियो आरोपी के द्वारा खुद ही रिकॉर्ड किया गया था, जो सोशल मीडिया के माध्यम से सामने आया। इतना ही नहीं, टीला मोहल्ला निवासी यूसुफ अपना सैलून अतिक्रमण की जमीन पर चलाता था, जहां वो दाढ़ी बनाने और मसाज करने का काम करता था। देखते ही देखते घटना का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया। वीडियो को देखने के बाद लोग भड़क गए और सैलून पहुंचे, मगर सैलून में ताला बंद कर आरोपी फरार हो चुका था। वहीं जब ये मामला पुलिस के संज्ञान में आया तो पुलिस फौरन हरकत में आई और आरोपी युवक को तलाशना शुरू कर दिया। इस दौरान युवक पुलिस के बीच आंख मिचोली का खेल चलता रहा, मगर काफी मशक्कत के बाद आखिरकार पुलिस ने आरोपी युवक को धर दबोचा। दरअसल युवक के पकड़े जाने के बाद एक और बात का खुलासा हुआ कि आरोपी युवक न बोल सकता है और न ही सुन सकता है। बताया जा रहा है युवक के घर में उसके 3 भाई और पिता हैं। सभी लोग सैलून चलाते हैं। वहीं घटना के बाद से सभी लोग फरार हैं। पुलिस ने कार्रवाई करते हुए आरोपी युवक और उसके पिता के अवैध सैलून पर बुलडोजर चलवा दिया। कन्नौज के एसपी अमित कुमार आनंद ने बताया कि आरोपी युवक को गिरफ्तार कर लिया गया है। वहीं मामले में आगे की कार्रवाई की जा रही है। आज सुबह थाना तालग्राम क्षेत्र अंतर्गत सोशल मीडिया के माध्यम से एक वीडियो संज्ञान में आया था, जिसमें एक सैलून में सैलून कर्मी ग्राहक का जो फेस मसाज कर रहा है, जब उसकी आंखें बंद है उसमें थूक का प्रयोग किया गया है। इस संबंध में थाना तालग्राम पे मुकदमा पंजीकृत किया गया। इसमें अभियुक्त की गिरफ्तारी कर ली गई है, विधिक कार्रवाई की जा रही है। इस बीच विश्व हिंदू परिषद के लोगों ने इस मामले में आरोपी के खिलाफ कठोर कार्रवाई की मांग करते हुए कन्नौज के एसपी और राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार असीम अरुण को ज्ञापन दिया है। उनका कहना है कि इस तरह के मामले समाज के लिए सही नहीं हैं और इस तरह की करतूत करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जानी चाहिए।